हेलो गाइस, मैं ज़ीशान आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं जी मेडिकल्स के इस मेडिसिन रिव्यू चैनल पे। हम आज आपके लिए लेके आए हैं एस्कोरिल सिरप का रिव्यू। सो लेट्स स्टार्ट एंड ओवर द रिव्यू। पेश करते हैं आपके लिए एस्कोरिल एक्सपेक्टोरेंट सिरप। ये सिरप बहुत ही अच्छा ब्रोंकोडाइलेटर मुकोलाइटिक सिरप है। ये सिरप बहुत ही बड़ी कंपनी इसको बनाती है जिसका नाम है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसकी पैकिंग भी बहुत अच्छी है, रेड और येलो में, और नीचे गोल्डन कलर से ये इसका होलोग्राम है ये, जो कि सिर्फ ग्लेनमार्क के ही सिरप में आपको मिलेगा। और इसकी एमआरपी जैसा कि आप देख सकते हैं 90 रुपये 50 पैसे हैं। और इस सिरप के कैप में भी आपको डोजेस का इंडिकेटर दिया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि ग्रीन के लिए 2.5 ml है, येलो लाइन का मतलब कि 5 ml। 5 ml वैसे 5 ml को 1 चम्मच माना जाता है, जैसे कि जब कोई डॉक्टर कहता है कि 1 चम्मच इसको पिलाइए तो इसका मतलब कि वो 5 ml होता है। और ये रेड लाइन का मतलब कि 10 ml। 10 ml मतलब कि 2 चम्मच ये सिरप हो गया। अब बात करते हैं एस्कोरिल सिरप में इंग्रेडिएंट क्या क्या मौजूद हैं, तो देखते हैं। ईच 5 ml कंटेन्स टर्बुटालिन 1.25 mg, ब्रोमेक्सिन 2 mg, गुएफेंसिन 50 mg और मेंथोल 0.5 mg। और इस सिरप का कलर है सनसेट येलो। अब आइए बात करते हैं कि एस्कोरिल सिरप किन किन कामों में हम इसे यूज़ कर सकते हैं। एस्कोरिल सिरप वैसे तो हमने बताया कि ये कफ़ का बहुत ही अच्छा सिरप है। अब कफ़ भी काफ़ी तरह की होती है, जैसे कि खांसी, तो किन किन खांसी में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पहला तो जो एस्थमा वाली जो खांसी होती है, आप इस सिरप को उसमें बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। और दूसरा जो बलगम वाली खांसी होती है, आप उसमें भी इसको बहुत ही ईजीली दे सकते हैं। और ब्रोंकाइटिस वाली प्रॉब्लम में भी आप इसको बहुत ही आराम से दे सकते हैं। और सांस फूलना, खांसी आके जो सांस फूलती है कुछ मरीज़ों को, आप उसमें भी इस सिरप को बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। अब रही बात कि एस्कोरिल सिरप काम कैसे करता है। ये एस्कोरिल सिरप का काम एक ये है कि ये बलगम को पतला करता है, ताकि हमारे लंग से सारा बलगम बाहर आ जाए। जब लंग से सारा बलगम बाहर आ जाता है तो ऑब्वियस सी बात है, हमारा लंग्स बहुत ही क्लियर हो जाता है और हमारी सांस लेने में भी हमें आराम हो जाता है, और हम लोग ईज़िली फिर सांस ले पाते हैं और हमारा खांसी हमें दूर हो जाती है। अब बात करते हैं कि एस्कोरिल सिरप के पीने से क्या हमें कोई साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, 1% चांसेस है कि आप इसको साइड इफ़ेक्ट भी आप इसका फील कर सकते हैं। वैसे साइड इफ़ेक्ट कुछ खास नहीं है। पहला साइड इफ़ेक्ट ये है कि आपको हेडेक फील हो सकता है, एब्डोमिनल पेन, थोड़ा सा स्किन में इचिंग टाइप प्रॉब्लम, और कभी कभी हार्ट रेट भी बढ़ जाती है अगर इसका साइड इफ़ेक्ट आपको होता है। तो ये सिरप आपके लिए बहुत सेफ़ है, आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। ये सिरप आपको हर जगह, आपको हर अच्छे मेडिकल आउटलेट से बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। अब इसको पीने का जो तरीका है, वैसे तो खांसी में आप इसको दिन में 2-2 चम्मच, दिन में 3 बार इसको बहुत ही आराम से पी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर ये सिरप आपको बच्चों को देना है तो आप 1-1 चम्मच दिन में 3 बार बहुत ही ईजिली दे सकते हैं, बहुत ही सेफ़ है। उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को एस्कोरिल सिरप का रिव्यू बहुत ही पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल रह गया हो तो आप हमें कमेंट में जाके पूछ सकते हैं। इतना ही नहीं, आप अपने किसी भी दवा के बारे में भी मुझसे कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। वी विल डू इट फॉर यू इन नेक्स्ट वीडियो। टाइम टू से बाय नाउ। हम आपसे फिर मिलेंगे एक आपकी दवा के साथ और एक नई दवा के साथ। टिल देन, बाय बाय, टेक केयर एंड बी हेल्दी।